हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू पेरेंटिंग इंडिया। दोस्तों, हम सभी जानते हैं बच्चों को सर्दी ज़ुकाम हो जाता है तो कितनी परेशानी होती है। ना केवल बच्चों को बल्कि पेरेंट्स को भी। बच्चा सही से खा नहीं पाता, दूध भी नहीं पी पाता है और यहाँ तक कि वो सो भी नहीं पाता। तो आज इस वीडियो में हम ऐसा घरेलू उपाय बताएंगे जिससे आप बच्चे की सर्दी, खांसी, पसलियों का चलना, सोते समय खरखर की आवाज़ आना, इस सबको बहुत जल्दी घरेलू उपचार से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आप हमारी सभी पेरेंटिंग रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देख सकें। दोस्तों, जो आज घरेलू उपचार हम बताने जा रहे हैं वो 1 महीने के बच्चे से लेके 5 साल के बच्चे के लिए कारगर है। इसके लिए आपको 2 प्याज लेने हैं और उसे अच्छे से छील के पीस करके मिक्सी में चला लीजिए और फिर उसका रस निकाल लीजिए। उस रस को हल्का गुनगुना करिए। अगर बच्चा 6 महीने से छोटा है तो उस रस को बच्चे की पसलियों पे लगाइए, यानी उसके सीने पे लगाइए, उसकी पीठ पे लगाइए और उसके माथे पे लगाइए। याद रखिए, हल्का गुनगुना सा रस आपको बच्चे के लगाना है। ये बच्चे की सर्दी, जुकाम, खांसी को बहुत जल्दी ठीक करेगा। अगर प्याज सफ़ेद हो तो वो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है सफ़ेद तो लाल प्याज भी चलेगा। अगर बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो आपको ये रस बच्चे को पिलाना है। अगर बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो उस केस में आपको बच्चे को 0.5 ml प्याज का रस हल्का गुनगुना करके देना है। यानी बच्चे की एज 6 मंथ से ज़्यादा है और 1 साल से कम है तो आपको 0.5 ml देना है। और अगर बच्चा 1 साल से बड़ा है तो उस केस में आपको 1 ml प्याज का रस हल्का गुनगुना करके देना है। 1 साल से बड़े बच्चे के केस में आप उसमें हल्का सा शहद भी मिला सकते हैं, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत पंजेंट होता है तो बच्चा उसे आसानी से पीता नहीं है। तो उस केस में आप उसे थोड़ा सा शहद मिला के भी दे सकते हैं। आपको ये 2-3 दिन तक बच्चे को देना है तो आप देखेंगे कि बच्चे की सर्दी, जुकाम, खांसी, स्पेशली पसलियों का चलना बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर बच्चा 6 मंथ से बड़ा है उस केस में भी आपको प्याज का रस हल्का गुनगुना करके बच्चे की पसलियों पे ज़रूर लगाना, यानी उसे पिलाना भी है प्याज का रस और उसकी पसलियों पे भी लगाना है। दोनों ही चीज़ आपको करनी है 6 मंथ से बड़े बच्चे के केस में। 6 मंथ से छोटे बच्चे के केस में सिर्फ आपको उसकी पसलियों पे, पीठ पे और माथे पे लगाना है। आप देखेंगे कि बहुत जल्दी इससे बच्चे की सर्दी, जुकाम, खांसी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये टिप्स हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों।